अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू बैक एट अनदर व्लॉग। वेलकम बैक टू एबटाबाद पेट हाउस। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो हमारी ये है कि आज मैं आपको बताऊंगा कि विंटर में अपने बर्ड्स की केयर कैसे करें। तो अपने बर्ड्स की केयर विंटर में करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप उनसे अच्छी ब्रीड लेना चाहते हैं तो अपने बर्ड्स की अच्छे तरीके से आपको केयर करनी होगी, उनका अच्छे तरीके से ख्याल रखना होगा, उनकी फीड पूरी करनी होगी और उनको सर्दी से बचाना होगा। तब जाके आप अपने बर्ड्स को जो है ना अच्छी ब्रीड ले सकेंगे और आपके बर्ड्स भी हेल्थी रहेंगे। तो चलते हैं मास्टर केज में। साथ साथ मैं आपको बताता हूँ कि अपने बर्ड्स की किस तरह आपने केयर करनी है, इसके लिए क्या चीज़ें आपको रिक्वायर्ड होंगी। और साथ में आपको मैं बताता हूँ कि मैंने अपने बर्ड्स के लिए क्या निज़ाम किया हुआ है। ये देखें, ये सुबह धूप जिस टाइम आती है मैं इसको ऊपर कर देता हूँ। बाकी आपको अपने मास्टर केज का व्यू दिखा रहा था कि मैंने बर्ड्स को जो है ना गर्म रखने के लिए, सर्दी से बचाने के लिए क्या किया हुआ है। चेक करें आप, ये मैंने साइड से भी फुली कवर किया हुआ है। देखें, हवा साइडों से भी नहीं आ सकती वहाँ पानी से। ये मैंने नीचे ये चीज़ें लगाई हुई हैं, मैंने ये पहले लगाई थी। ये देखें, मैंने ये भी ऐड की हुई है, लेकिन जब शदीद बारिश और तूफ़ान होती है नीचे ऊपर हो जाता था, फिर मैंने ये चीज़ें ऐड कर दी हैं। ऊपर भी मैंने सर्दी से बचने के लिए तिरपाल ये लगाई हुई थी। ये मैं लेके आया था, नई तिरपाल लेके आया था। ये मैंने ऊपर भी लगाई हुई है और साइडों पे भी लगाई हुई है। चेक करें आप, ये मैंने बाहर से आपको व्यू बता दिया है इनका कि मैं क्या निज़ाम करके रखा हुआ है। अब मैं अंदर की तरफ आता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास जिन बर्ड्स को ज़्यादा सर्दी लगती है, सर्दी से बचाने के लिए मैंने डायमंड डव को ये साइड पे किया हुआ है। इनकी मैं अच्छी तरीके से जो है ना देखभाल कर रहा हूँ। अभी थोड़े टाइम के बाद, घंटे के बाद इसको मैं नीचे कर दूँगा ऐसे, ये फुली कवर हो जाएगा। क्योंकि अभी धूप चली गई है, धूप पहले इधर सही लग रही थी इनके ऊपर, ये धूप पे इंजॉय कर रहे थे। ये बर्ड जो है ना सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सकती है डायमंड डव, क्योंकि साथ साथ अपनी ब्रीड भी कर रही हैं। देखें, आप देखें, ये अपने नेस्ट में गई हुई है। यार ये तो फोकस ही इतना ज़्यादा हो गया, फोकस ही ज़्यादा हो गया था इसका। मैं ऊपर से आपको व्यू बता देता हूँ। ये अपना नेस्ट भी बना रही है और साथ साथ अंडे भी दे रही है। तो इनको मैंने ये निज़ाम किया हुआ है, इनके आगे मैं सुबह के टाइम दाना पानी डाल देता हूँ। पानी मैं दिन में 3 मरतबा चेंज करता हूँ और नीम गर्म पानी इनके आगे डालता हूँ, ठंडा पानी नहीं डालता, क्योंकि ये एक तो गंद भी बना देती हैं पानी के अंदर। ये देखें, गंद भी इन्होंने बना दिए। अभी मैं पानी सुबह डाल के गया था इनके आगे, अभी ये दोबारा इन्होंने गंद बना दिए। उसके अलावा बर्ड्स को इस तरह फुली कवर करने से बर्ड्स भी महफूज रहते हैं और ब्रीड भी अच्छी तरीके से करते हैं। क्योंकि बर्ड्स को जो है ना आरामदेह जगह चाहिए होती है ब्रीड करने के लिए, वो अपनी ब्रीड भी ठीक तरीके से कर रहे हैं। और मैंने जो है ना कॉकटेल के लिए क्या किया हुआ है, ये देखें, इनके केज को भी मैंने कवर किया हुआ है और इनको इतनी ज़्यादा खुली स्पेस दी हुई है। ये चेक करें, ये सारी जगह कॉकटेल के लिए। ये इसका मैंने सेपरेट बॉक्स भी लगाया हुआ है ब्रीड करने के लिए। उसके अलावा जो है मैंने एक और काम करना था, वो मैं अभी पेंडिंग में, क्योंकि वो नेक्स्ट ब्लॉग में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे मैं बल्ब लगाने का सोच रहा हूँ। यहाँ पे 2 बल्ब लगा लेंगे, एक इधर एक इस जगह पे। इनके इधर बल्ब आ जाएंगे तो ये जो है ना ईट लैम्प जो होते हैं ना, वो मैंने देखे, वो मैं लेके आऊँगा। वो इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट ब्लॉग में देखने को मिलेगा कि मैं इनके लिए कौन से ईट लैम्प लेके आऊँ, वो मैं यूज़ करूँगा। फिर आपको भी सजेस्ट करूँगा कि आप ही वो वाला अपने बर्ड्स के ऊपर लगा लें, केज के अंदर लगा लें। छोटे केजेस हैं उनके ऊपर लगा लें, अगर आपके पास ऐसा बड़ा मास्टर केज है उसमें भी लगा लें। उसके अलावा ये हमारी डब ब्रीड आई हुई थी, ये अपना, ये देखें, खुमरा जो है वो अपनी ब्रीड करने पे लगे हुए हैं। वो इंशाल्लाह जो है ना तकरीबन 5 से 7 दिनों में उसके अंडे भी आ जाएंगे। एक अंडा इसने दिया हुआ है, बाकी भी आ जाएंगे इंशाल्लाह। और ज़्यादा से ज़्यादा 15 से 20 दिन लगेगी, हमारे पास छोटे छोटे क्यूट खुमरे के बच्चे भी आ जाएंगे। क्योंकि मैं इन बर्ड्स को जो है ना टाइम पे दाना पानी देता हूँ, नीम गर्म पानी आजकल यूज़ करवाता हूँ। उससे मुझे रिज़ल्ट क्या मिलता है ये मैं आपके सामने आपको बता देता हूँ। ये देखें, ये जावा ने अंडे दिए हुए हैं, ये वाले, ये जावा के अंडे हैं। वो मैं आपको बता भी देता हूँ कहाँ पे बैठी हुई हैं। अभी यार इधर थी, इसमें तो नहीं चली गई हैं, नहीं इसमें नहीं है यार। इसमें कौन से बर्ड ने वो अंडे दिए हैं? हाँ,
वो दूसरों ने दिए हैं, ऑस्ट्रेलियन पैरट्स ने दिए हुए हैं अंडे, क्योंकि यहाँ पे भी ये देखें इन्होंने अलग अलग पैर लगाए हुए हैं यार। ये देखें इसने इसके साथ लगाए हुए है और जो फीमेल है इसने इसी के मेल के साथ लगाए हुए। इन्होंने आपस में क्रॉस करना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि इनको मैंने सेपरेट नहीं किया था तो ये क्रॉस करना स्टार्ट हो गए हैं। इनको मैं जब भी देखता हूँ ये अंदर गए होते हैं, मुझे लगता है इन्होंने ब्रीड करना स्टार्ट किया हुआ है। ये देखें अभी बाहर की तरफ नहीं आ रहे, इन्होंने भी ब्रीड अपनी स्टार्ट की हुई है। उसके बाद हमारे पास जो है ना, ये चेक करें, ये आगे जी इस केज की जान कनौर। ये रही जावा, इन्होंने अंडे दिए हुए हैं यहाँ पे। बाकी मैं आपको एक और सैड न्यूज़ देता चलूँ कि हमारे पास जो तितली थी वो भी एक्सपायर हो गई है, क्योंकि वो अकेली रह गई थी तो इस वजह से वो एक्सपायर हो गई है। तो उसका ही मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस है कि वो एक्सपायर हो गई है। पता नहीं कोई रीज़न समझ नहीं आई, मुझे लगता है वो अकेली रह गई थी, इस वजह से वो बर्दाश्त नहीं कर सकी जुदाई अपने मेल की, तो वो एक्सपायर हो गई है। ये देखो ये यहाँ पे क्यों है, इसके अंदर मैंने अंडे निकाले थे, दोबारा तो नहीं आ गए। ये देखें मैंने निकाले थे पहले वाले, फेंक दिए थे, ये दोबारा से अंडे आ गए। इसमें मेरी अपनी मिस्टेक है, वो इसलिए कि मैं जो है ना इनको फार्मूला देता रहता हूँ कंटिन्यूस। तो मुझे लगता है अभी मैं जस्ट वीक में 2 टाइम ही दूंगा इनको, 2 दफ़े ही दूंगा। मैं वीक में 3 से 4 मरतबा ही दे देता था, अंडे देना स्टार्ट हो जाते। पहले वाले अंडों से बच्चे नहीं निकालते थे और दूसरे अंडे देना स्टार्ट हो जाते थे। अभी मैंने वीक में जस्ट 2 टाइम वो फार्मूला दिया, तो इस वजह से ये जो है ना ब्रीड इन्होंने स्टार्ट की हुई है। तो अभी मैं इनको वो नहीं दे रहा, जस्ट सिंपल ही इनका बाजरा और कंगनी वगैरह जो मैं इनके आगे डालता हूँ वो ही डाल रहा हूँ। उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़।